दोस्त तीन एनिमेटेड कार्टून लोमड़ी अल्लो बनी शेर चांदनी के नीचे एक चमकती हुई पगडंडी छोड़कर खुशी खुशी घर जा रहा है। छोटा जवान ज़ेब्रा छोटे जवान शेर से बात कर रहा है। कैमरा जामिद लतीफ़ हरकत आ बड़ी सब्ज आंखों में एक ठंडी मोटी सफ़ेद बरतानवी शॉर्ट बाल बली खूबसूरत चेहरा और जामनी जादूगर की टोपी अपने पंजों में जादू की छड़ी पकड़े हुए है। इसके पंजे इंतहाई छोटे हैं।